गगनचुक्की फॉल एक्सप्लोर करने के बाद जैसे ही हम लोग खाना खा रहे थे उसी समय बारिश शुरू हो गई और करीब 1 घंटे बारिश में फंसे रहने के बाद फिर से हम लोग चल दिए दूसरे फॉल की तरफ। गगनचुक्की फॉल से हम लोग जा रहे हैं अब बाराचुक्की फॉल की ओर, जो कि यहाँ से सिर्फ 1 किलोमीटर की दूरी पे है। छुट्टी का दिन होने की वजह से आज काफ़ी भीड़ है यहाँ पे। बारिश अभी रुक चुकी है और गर्मी बिल्कुल नहीं है, इसलिए काफ़ी इंजॉय हम लोग कर रहे हैं। और जो सामने का जो नज़ारा है वो भी काफ़ी खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और ये है बाराचुक्की फॉल। और व्यू बहुत अच्छा मिल रहा है यहाँ पे। और अभी बरसात का सीजन होने से वाटर में करंट काफ़ी है, आप आवाज़ सुन सकते हैं वाटरफॉल की। मैं सीढ़ियों से जा रहा हूँ नीचे की तरफ। बैंगलोर से 1 दिन की आउटिंग लिए तो ये जगह काफ़ी शानदार है। देखिए यहाँ पे फ़ोटो खिंचाने के लिए कितने आदमी लाइन में लगे हुए हैं। हम लोग की ये पूरी जर्नी जो है शिवासमुद्र फॉल की बहुत बढ़िया रही। बहुत अच्छा व्यू मिला, उन्होंने पूरे दिन एंजॉय किया। और आप लोगों ने भी इस वीडियो में अगर एंजॉय किया हो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी। तो इस तरह की वीडियोस बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।